तुम्हारे दो राजा दशरथ के, राजा दशरथ के चले हुए जनक झुके दो रे, तुम्हारे दो राजा राम बने हैं दूल्हा, राजा राम बने हैं दूल्हा, ये दुल्हन सीता सुकुमारी, सुकुमारी ये शोभायन की है प्यारी, ये शोभायन की है प्यारी। ये राम रंग में रंगे, ये राम रंग में रंगे, राम रंग में रंगे, तो सीता रंगी हर दीवे, राम रंग में रंगे, सीता रंगी हर दीवे। ऐसे ये दूल्हा बन गए राम ललाजू, ये दूल्हा बन गए राम ललाजू, दुल्हन बन गई जनक लली, चर्चा हो रही गली गली। भैया सोबरन राजा हल्ले यादव जी, देशराज यादव जी, इनकी तरफ से 151 रुपए का आशीर्वाद आया है। ओके वो है उनको ये कहीं हमारी मानत नैया, ये कहीं हमारी मानत नैया, पायल बजनूदार राजा करवा दे सिंगार। ये पाँव में खोपे जनावर, पाँव में खोपे जनावर, पायल बजनूदार राजा करवा दे सिंगार। और देखो मेरा जब पेज ना पेल कैसे लगा, कैसे लग गई? एक किन्ने किन्ने पाँव धरे धरनी में,
गिन गिन पाँव धरे धरनी में बिछुआ की झनकार राजा करवा दे सिंगार। लेकिन हम तो घुमाई यही कह रहे गाय बोलो अरे डॉलर की करधनिया ले दो हाँ डॉलर की करधनिया ले दो आयल बिटिया दार राजा करधन को सिंगार। सम्मानित भैया जयराम यादव जी इनकी ओर से 51 रुपए का आशीर्वाद आया है। ये वो है उनको ये अमिया तरे की अमनिया रे हाँ ए अमिया तरे की अमनिया रे गोड़ से मीठी साय ये दैया गोड़ से मीठी साय ये दैया। नचनिया रे नच रही दिल खोल ए दैया। डारे होती तेल चमेली डारे होती तेल चमेली ऊंचे होती बार मैं तो संगे चल दो आर। हाँ ऐसी बात है जब मुस्कुराए जब नीली चमेलिया कहते गई रे मुनैया कस को लौटे ये सारा कर गई रे तो कस को लौटे ये सारा कर गई एक घुंघटा जिन डारो और हमारे समधी साहब राम सिंह यादव जी पूरा मजा समझने को चाहिए ले रहे। और का एक घुंघटा जिन डारो एक घुंघटा जिन डारो राम धई देखत फटत करे जो घुंघटा जिन डारो राम धई देखत फटत करे जो। बोलो घूंघट के तले ये घूंघट के तले घूंघट के तले जे मेरा जगई जगवा हो रे ये घूंघट के तले मेरा जगई जगवा हो रे
और सम्मान्य भैया जयदीप यादव केनवारा इनकी ओर से 51 रुपए। और एक नई नई गोरी से अच्छा एक नई नई गोरी से इन नए नए हो गए मेरे, नई नई गोरी से नए नए हो गए मेरे। इन नई नई का है रात भर तुम्हारा गुटखा खाऊं उतर में। इन नई नई गोरी से इन नए नए हो गए मेरे, नई नई गोरी से नए नए हो गए मेरे। बोलो ए नई गोरी रे नए छेरा, लेकिन इन्हन को देख के लग नहीं रहा कि इनके नए छेरा होंगे जी। नहीं इनके नए पुराने सब इकट्ठे आ गए थे। अच्छा नए हाथी बटवा में पुराने पुतरी घेरा और ए नई गोरी रे नए छेरा में गई बेल मेला, नई गोरी रे नए छेरा में गई बेल मेला। अरे उड़ गई भौजी की टपरिया, उड़ गई भौजी की। अच्छा उड़ गई भौजी की टपरिया, उड़ गई भौजी की। रात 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 चले गओ गजब अधूरा टपरिया, उड़ गई भौजी की। लेकिन मैंने चारों काट दिन काटे राजा, ऐसे चारों बसकारे को चारों हो फिर काटो, जो टांस काटा थे ना ऐसे। मैंने चारों काट दिन काटे राजा, तोरे लाने रे। औलाद कर ले साफगारी दे। मैंने भैया छोड़े भतीजे छोड़े, मैंने भैया छोड़े भतीजे छोड़े, तोरे लाने रे। खाली ऐसे वाह यार, बजा दे बच्चे ताली ऐसे बजे रहियो, मन लगो रे। का है कितने 10 हाउस पावर, कितने 50 हाउस। अगर तब गए ना तो गोरी में भाई के ले जाने आए बन के नाम। यही से ये बेटी रे गोरार तारे ले रही रे हवा। अरे बेटी रे गोरार तारे ले रही रे हवा, गोरी शाबरी समझानी ना। बेटी रे गोरार
सोवरन राजा देशराज यादव जी 151 रुपए, बहुत बहुत धन्यवाद। हल्ले यादव जी कह रहे हैं, एक कई घरन के करे बोलुआ, एक कई घरन के करे बोलुआ, भूली रही ते बसे तन में, हाँ बसे तन में। रात रात ते घरे ने आई, मारे मजा नहीं झेलन ने। रात रात ते घरे ने आई, हम बुलक में जाते ही नहीं है। बुलक को कर लेंगे, हम नहीं जा रहा जीवन जात में तो पता नहीं है। तो बुलक में जो ये हो रघुपति राघव राजा राम, पति जो पावन सीताराम। बोलो, अरे रघुपति राघव राजा राम, कैसा दूल्हा दे भगवान। कैसो जाने, अच्छा जाने, अरे अच्छा कई प्रकार का हो, तो मालदार, जानदार, शानदार, सब हो चाहिए। अरे रघुपति राघव राजा राम, कैसा दूल्हा दे भगवान। राघव राजा राम, कैसा दूल्हा दे भगवान। लेकिन होए कैसा, कैसो होए, सुबह से उठ के चाय बनाए, खुद पीने वाले हमें पिलाए। सुबह से उठ के चाय बनाए, खुद पीने वाले हमें पिलाए। और अरे प्यार से बोले पी लो मेरी जान, ऐसा दूल्हा दे भगवान। और सम्मान्य भैया इसी लाइन पर राजा राम यादव जी, प्रदीप यादव जी बेका कह रहे हैं, तुम्हारा जो वरदान तो वो नहीं मांगा दिया। हमने कई मोड़ियों को सावन सोमवार के व्रत कर तो देखे, वे जय के थे शंकर जी से, जय शंकर भोले प्रभु, जय शंकर भोले, जय शंकर भोले स्वामी, जय शंकर भोले। निश्चय देने तुम खो ध्यावे, निश्चय देने तुम खो ध्यावे, लड़ुआ जबर मिले, बोलो जय शंकर भोले। ऐसा लगा कैसो पे पटाके लाम सुना, कोई सो पे पटाके लाम सुना।
गोरी तुम्हारी लगाने में। तुम तो भली कह रही कि मन को नहीं है, वाकई में नहीं है, तुम तो मन की। 2 लाख को तो ऐसा लगा था कि राम क्या करे। ये गोरी तुम्हारी लगाने में हमें तो बिगड़ गए बालापन में। और ये पारे से पालो है जिनको, ये पारे से पालो है इनको, ये ऊपर पर्दा रही डारे जा रही डारे। ये अब खिलौना हल्के हल्के दिन पे दिन होने से आने। मरोरा की चाल भूल हो वेला, मरोरा की ए मरोरा की ए मरोरा की ए मरोरा की मरोरा की मरोरा की चाल भूल हो वेला, मरोरा की चाल भूल हो वेला। ऐसे हो सोना राजा, ये कभी इसको बुला लीजा, कभी उसको बुला लीजा, कभी इसको बुला लीजा, कभी उसको अगर जे हर घर बाई दी तो बिल्कुल देखो सही दे। हां भैया क्या करके घर बाई को भेज दियो। कभी इसको बुला लीजा, कभी उसको बुला लीजा, कि राजा ने अरे धंधा बना लिया, ओ पैसा पैसा कमा लिया, धंधा बना लिया। बोलना धंधा बना लो अपने कि राजा ने अरे धंधा बना लिया, ओ पैसा पैसा कमा लिया। लेकिन बेगा हाँ हम पागल हो गए रे। काय में हो गए राव जी भैया, हम पागल हो गए रे, अरे मेघा तोरे प्यार में हम पागल हो गए रे, अरे गोरी तोरे प्यार में। लेकिन हम धोखा खा गए रे। तुम पागल वाली हो गई है, लेकिन हम तो चूक गए। काय हम धोखा खा गए रे, अरे राजा तोरे प्यार में हम धोखा खा गए रे, अरे राजा तोरे प्यार में। और भैया दिनेश यादव जी, भाजी यादव जी, जयदेव यादव जी, इनकी ओर से 51 रुपए। भैया फरमाइश समझ में नहीं आ रही कि रियल का है जा। ये गोरी हंस के बोलो बोल तनक मन सबके राखो रे। ये गोरी हंस के बोलो बोल तनक मन सबके राखो रे। लेकिन समदन तोरे भाग, समदन तोरे भाग। समझी साहब
हमारे राम सिंह भैया यादव जी बट्टोवा समधी साहब, राजा राम यादव जी 101 रुपए दे रहे ए सावधान तोरे भाग ए रे सावधान तोरे भाग सावधी मिले रे लाल गैया भैया जयदीप यादव जी 51 रुपए दे रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। लेकर सुनो भाई, बोलो के समतन कर से बैठी थार समधी खालो दूर से गुला समतन कर से बैठी थार समधी खालो दूर से के समधी खालो दूर से गुला समधी खालो दूर से गुला समतन ये समतन कर से बैठी थार समधी खालो दूर से ऐसे हाँ समधी और समधन में समुद्री और समधन में तकरार होती है कि समधन भीतर रोती है तो समधी बाहर रोते हैं। लेकिन सुनो तो कह रहे कि बोलो। समधी भीतर रोती है समधी बाहर रोते हैं। आए ये समधी आन परे ये समधी आन परे समधनिया भीतर भग जा समधी आन परे समधनिया भीतर भग जा समधी आन परे लेकिन ये समधी आन परे समधी लेकिन ये राजा राम समधी ऐसे नहीं है। अच्छा इस समधन बैठी आड़ में इस समधन बैठी आड़ में इस समधन बैठी आड़ में समधी जे फिरत जुगाड़ में जैसे इस समधन हो मिले ही आहे लोर इस समधन रे मिले ही आहे लोर अब के मिलन जाने कब हुई है रैया अब के मिलन जाने कब हुई है। बड़े मजे की समतनिया हाँ बड़े मजे की समतनिया समधी मिल गए पूरे लाल बड़े मजे की समतनिया समधी मिल गए पूरे और भैया राजन सिंह राजा जी और सुरेंद्र जमींदार जी 51 रुपए बहुत बहुत धन्यवाद। और कैसे ये समधन रो